بسم الله الرحمن الرحيم बसमिल्लर नमदली अला रसूल करीम अलकुम प्यारे दोस्तों में नाफ़े चैनल में आपको खुश आमदीद मेरा नाम मोहम्मद अहसानल सजाद है और आज की इस वीडियो में हम कुरान पाक में ज़िक्र किए गए मशहूर अम्बिया करामिलम के तसलसल और उनके आपस के ताल्लुक और शजर नसब पर बात करेंगे दोस्तों अब तक की मेरी वीडियोज़ में सबसे ज्यादा उस वीडियो को पसंद किया गया जिसमें हजरत इब्राहीम का सिलसिल नसब बयान किया गया था लिहाजा आपकी पसंदीदगी को मद्द नज़र रखते हुए मैंने ये सोचा कि क्यों न दीगर अम्बिया कराम के सिलसिले और शजर नसब पर भी इसी तरह की एक तहकीक कर ली जाए जिसके बाद मैंने अपनी सोच को अमली जामा पहनाया और अब नतीजा पेश खिदमत है तो आइए अब अपने मौजू की तरफ आते हैं दो तो सौ बिलाशुबा इस कायनात के पहले इंसान और अबुल बशर हजरत आदम अल्लाह ताल के पहले पैगम्बर थे इनके बेटों में तीन मशहूर बेटे काबिल हबील और हजरत शीसम हैं शीसम की नसल में अल्लाह ताली ने हजरत इदरीसम को महबूज़ फरमाया जो हज़रत आदम और शीस अलहमदलाम के बाद पहले नबी थे तोरात में इनका नाम उखनो बताया गया है इनका शजर नसब उखनो यानी इदरीस बिन यारत बिन महलाइल बिन कनान बिन अनोश बिन शीश बिन आदम है हजरत इदरीसम की नसल में अल्लाह ताला ने हजरत नू आम को मबूस फरमाया जो पाँच अज़म रसूलों में पहले रसूल हैं इनका नसब नूह बिन लामिक बिन मतुशालक़ बिन इदरीसलाम है इन्होंने अपनी कौम को साढ़े नौ सौ साल तक दीन हक की दावत दी लेकिन उन्होंने आप की नाफरमानी की जिसकी पादाश में उन पर पानी का आलमी तूफ़ान आया और वो सब गर्ग कर दिए गए सिर्फ़ नूसम और उनके मानने वाले ही बाकी रहे। उसके बाद नूसलम की नस्ल में इंसानियत फिर से फली फूली जिसकी वजह से नूसलम को आदम षानी भी कहा जाता है तूफान से बच जाने वालों में नू आम के तीन बेटे भी शामिल थे जिनके नाम हाम साम और याफिस थे इनमें साम के बेटे अरफशात की नस्ल से हजरत हुद्लम मबूस हुए जिनका तजकर तौरात में आबिर के नाम से किया गया है इनका नसल आबिर बिन शाल बिन अरफात बिन साम बिन हज़रत हैजरत हुद्लाम कौम आद के पैगंबर थे जिनका मस्कन ज़ज़ीरा अरब के जनूब में हज़र मौत के इलाके आहकाफ में था दो सौ कौम आत के बाद कौम समूद आई जिन पर अल्लाह ताला ने अपने पैगम्बर हजरत साल आलाम को मबूस फरमाया जो साम ही के बेटे इरम की नस्ल से थे इनका नसब अबनी कशीर रमत ने इस तरह बयान किया है साल बिन उबैद बिन मासह बिन उबैद बिन हाजिर बिन सम बिन आबिर बिन इरम बिन शाम बिन नूसम इस कौम का मस्कन भी जजीर अरब में वाक़ था मदीना मुनवरा और तबूक के दरमियान अल अल्ला के करीब मदान साले का इलाक़ा है जहाँ इनके पहाड़ों और पत्थरों को तराश कर बनाए गए मकानात के खंडर आज भी दीगर इंसानियत के लिए इबरत नसीहत का सामान है बाराल ये कौम भी अपनी नाफ़रमानी के सबब हलाक कर दी गई उसके बाद सलाम की नस्ल में अल्लाह ताला ने अपने खलील हजरत इब्राहीम को मबूस फरमाया जो इराक़ और बाबिल की सरजमीन में पैदा हुए इनके और हजरत हुद्लम के दरम्या पाँच वादे बताए जाते हैं इनके वालिद का नाम तारह था जिसे कुरान पाक में आज़र कहा गया है इनका नसब इब्राहीम बिन तारह बिन नाहूर बिन शाहरुख बिन अरहू बिन फ़ालग बिनहूदलाम है इब्राहीम्सम के एक भाई हारान थे जिनसे हजरत लूत लूतम पैदा हुए इनकी कौम का मस्कन बहर मैत के किनारे सदूम और अमूरा की बस्सियाँ थीं इनको भी अल्लाह ताला ने इंतहाई फ़ाश हरकत के सबब दर्दनाक अजाब से हलाक किया और इन पर पत्थरों की बारिश भी बरसाई गई दोस्तों, इब्राहिम इब्राहीम के दो बेटे भी अल्लाह ताला के पैगम्बर थे वो दो पैगम्बर हज़रत इस्माइल और हजरत इसहाक इसहाक़ुम हैं हजरत इसहाक़ के बेटे हजरत याकूब और यसू थे हजरत याकूब का लकब इसराइल भी था इनकी औलाद और नस्ल को बनी इसराइल कहा जाता है बनी इसराइल में अल्लाह ताला ने कसीर अंबिया को मबूस फरमाया हज़रत याकूब के बारह बेटे थे जिनसे बनी इसराइल के बारह कबाइल वजूद में आए उनमें एक बेटे हजरत यूसुफ़ थे जिनको अल्लाह तबूत से सरफराज फरमाया और जिनका तफसीलीस्सा कुरान पाक की सूर्य यूसुफ़ में मौजूद है ये वो वाद पैगम्बर हैं जिनके बाप दादा और परदादा भी नबी थे इसीलिए इन्हें अहादीस में करीम अबन करीम अबन करीम अबन करीम कहा गया है दोस्तों जैसा कि मैं सीरतुलनबी सल्ला वसल्लम की एक वीडियो में बता चुका हूँ कि अपनी कौम से मायूस होकर हजरत इब्राहीम ने इराक़ से फलसतन की तरफ हिजरत फरमा ली थी और फिर वहीं मुस्तकिल कयाम किया इनके बेटे हजरत साख़ और पोते याकूब यहीं पले बड़े हती कि हजरत यूसुफ़ के ज़माने में तमाम बनी इसराइल मिसर की तरफ हजरत कर गए फिर वहीं मिसर में ही बाद में अल्लाह ताला ने इनमें हजरत मूसा और हज़रत हारून आलम को मबूस फरमाया लेकिन उनसे पहले चंद दूसरे अम्बिया का जिक्र करना मैं ज़रूरी समझता हूँ उलमा ने अम्बिया की तर्दीब में पहले ज़िक्र किया है दोस्तों हजरत अलैहिस्सलाम के बेटे या ईसू की नस्ल में हजरत अलैहिस्सलाम मबूस फरमाए गए जिनका नसब एक कॉल के मुताबिक ऐब बिन मूस बिन जराह बिन आईस बिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम हैं। ये अल्लाह ताला के इंतहाई सबिर पैगम्बर थे इनका सब्र मिसल था हजरत अलैहिस्सलाम के बाद अम्बिया की तरतीब मेंलमाए कराम हजरतफ़िल को बयान करते हैं मौर्ख़ीन की एक जमात के नज़दीक ये हज़रत ऐब आलाम के फर्जंदे रशीद थे व्लम ये अपनी कौम की तरफ से उनके बड़े थे उनके फ़ैसले नमटाते और खूब बदलो इंसाफ़ फरमाते और उनके दीगर मामलों की किफालत फरमाते जिसकी वजह से इनका नाम जुल्किफिल पड़ गया जिसका माना है किफालत वाला दोस्तों इब्राहीम के दीगर बेटों में एक बेटे मदीन भी थे जिनकी नस्ल में अल्लाह अल्ला तजरत शुएब आलम को पैदा फरमाया इनके नसब के बारे में मुख्तलफ अकवाल हैं लेकिन सबके मुताबिक इनका नसब हज़रत इब्राहीमाम से ही मिलता है एक कॉल के मुताबिक इनका नसब शुब बिन मिकाइल बिन यशप बिन मदियन बिन इब्राहीम है व्म इनको अल्लाह ताला ने अहले मदियन की तरफ मबूस फरमाया जो हिजाज के शुमाल में तबू के करीब एक मकाम है खिताबत में हजरत शुब्ब को कमाल हासिल था जिसकी वजह से आपका खतीबुल ख़ीबिया मशहूर है इनकी कौम नाप तोल में कमी करती थी और किस्म किस्म की सरकशियों और नाफरमानियों में डूबी हुई थी हजरत शुयब के समझाने पर भी ये लोग बाज ना आए और अजाब इलाही से हलाक कर दिए गए दो सौ पाक में नाम से मजकूर पच्चीस अम्बिया कराम में से चार अरबी थे जिनमें एक शुएब थे और बाकी तीन में रसूल सल्हुले वम के अलावा हज़रत और साल वाम थे हज़रत याकूब याकूबलम के बेटे लावी की नस्ल में हज़रत मूसा आसलम और उनके भाई हारून हैं इन दोनों के वालद का नाम इमरान था जिसका नसब इमरान बिन काहिद बिन आज़िर बिन लावी बिन याकूब ूब था कुरान पाक में नाम के साथ जिस नबी का सबसे ज़्यादा तस्करा किया गया वह हज़रत मूसा है आपने अपनी कौम को मिस्र में कितियों की गुलामी से आज़ाद करवाया और फ्रौन और उसके पैरोकार बहरे कुलजम में गर्क हुए इनका तफसीलीस्सा कुरान पाक में मुख्तलिफ मकाम में बयान किया गया है मिस्र से निकलने के बाद आपने अपनी कौम को अर्ज मुक़दस यानी फ़लस्तीन में हजरत फरमाने का कहा और वहाँ मौजूद कौम ममालिक से जहाद का हुक्म दिया जिस पर बनी इसराइल ने जिहाद से इनकार कर दिया इस इनकार पर आपकी कौम चालीस साल तक मैदान तई के लक वक सहरा में भटकती रही और इसी दौरान हजरत मूसा और हारून आलिम इस दुनिया से कूच फरमा गए दोस्तों कुरान पाक में हज़रत मूसा और ख़जर आलिम की मुलाकात के वाक़े में हज़रत मूसा के एक खादिम का भी तस्करा है मुफसरीन के नज़दीक इससे मुराद हजरत योशा बिन नून आलम है जिन्हें हजरत मूसा के बाद नबूत से सरफराज फरमाया गया ये हजरत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की नस्ल से थे इनका नसल योशा बिन नून बिन इफ्राहीम बिन यूसुफ बिन याकूब है मूसा अलैहिस्सलाम की वफात के बाद बनी इसराइल की क्यादत इन्हीं के सपुर्द हुई अम्बिया की तर्दीब में इसके बाद हजरत इलियास को बयान किया जाता है कुरान पाक की सूरत साफात में हज़रत मूसा और हारून आसलम के बाद हज़रत अलियास का तस्करा है जो हजरत हारून आसमाम की नस्ल से थे और इनका सिलसिला नसल बाज़लम के नज़ीक अलियास बिन यासिन बिन फनहास बिन अजार बिन हारून बिन इमरान है। इन्हें अहल बालबक की तरफ नबी बनाकर भेजा गया जो बिलाद शाम में दमिश के शुमाल में लेबनान का एक कदीम शहर है जिसके खंडर आज भी माजी में इसकी अज़मत और शौकत के मज़र है बलह हजरत अल्सम की कौम का बुद्ध था जिसे लोग पूछते थे जैसा कि कुरान पाक में अरसाद है जिसका तर्जुम यह है और अलियास भी पैगम्बरों में से थे जब उन्होंने अपनी कौम से कहा कि तुम डरते क्यों नहीं क्या तुम बाल को पुकारते और उससे पूछते हो और सबसे बेहतर पैदा करने वाले को छोड़ देते हो यानी अल्लाह को जो तुम्हारा और तुम्हारे अगले बाप दादा का परवरदिगार है दोस्तों हजरत इलियास के बाद हजरत यसा आलाम थे जो बनी इसराइल को हजरत इलियास के रास्ते और शरीयत पर बुलाते रहे हती के इनको भी अल्लाह ताला ने अपने पास बुला लिया इनका जिक्र कुरान पाक में दो मकाम पर दीगर अंबिया के साथ आया है इबन साहमत ने इनके वालिद का नाम मखतूब ज़िक्र किया है जबकि इबन असाकर ने इन्हें हजरत यूसुफ आल्लाम की नस्ल में बताया है और इनका नसब यूँ बयान किया है यानी असबात बिन आदी बिन शौतलम बिन इफ्राहीम बिन यूसुफ बिन याकूब बिन इसहाक़ बिन इब्राहिम अल हमसरातलम दो सौ बनी इसराइल के दो जरील कदर पैगम्बर हज़रत दाऊद और सलेमान सलेमानलहम हैं जो हजरत याकूब के बेटे यहूदा की नस्ल से थे हज़रत सलेमान सलेमानसम हजरत दाऊद सलाम के बेटे थे जिनका नसब दाऊद बिन ईशा बिन अवैद बिन आबिर बिन सलमोन बिन नशो बिन अविन अदब बिन इरम बिन हसरून बिन फर्श बिन यहूदा बिन याकूब बिन इसहान इब्राहीम सलात वाम है ये बनी इसराइल के बादशाह तलूद की फौज में थे और इन्होंने ही जालूद को कत्ल किया जिसका कुरान पाक की सूरह बकरा की आयत नंबर दो सौ इक्यावन में इस तरह किया गया है जिसका तर्जुमा यह है बस तलूद की फ़ौज ने अल्लाह ताला के हुक्म से उनको हजीमत दी और दाऊद ने जालूद को कत्ल कर डाला और अल्लाह ताला ने उसको बादशाही और दानाई बख्शी और जो कुछ चाहा उसे सिखाया दो तालूद के बाद अल्लाह ताला ने हजरत दाऊद को बादशाह तता फरमाई और इन पर अपनी किताब ज़बूर को नाजिल फरमाया इनके बेटे हजरत सलेमान इनके वारिस हुए और इन्हें भी अल्लाह तबरदस्त बादशाह तता फरमाई जो ना उससे पहले किसी को अरमाई थी न उसके बाद जैसा कि हजरत सलाम ने अल्लाह दुआ की थी दोस्तों सलाम भी अल्लाह ताला के पैगंबरों में से थे जिनका न सिर्फ कुरान पाक में तस्करा है बल्कि इनके नाम पर पूरी एक सूरत है इनके नसब के बारे में कोई खास मालूम दस्याब नहीं बस जगहों पर इन्हें हजरत याकूब के बेटे बिन यामीन की नस्ल से बताया गया है लेकिन इसकी कोई असल नहीं मिल सकी सिवाय इसके कि हदीस में इन्हें यूनस बिन मता कहा गया है वल्लम वमाय तफसीर फरमाते हैं कि यूनसम को अल्लाह ताली ने सरजमीन मूसल में अहल नवा की तरफ भेजा था कुरान पाक में आपका तस्करा जुनून और साहिबल हूद के नाम से भी किया गया है जिसका माना है मछली वाले क्योंकि आपको एक मछली ने निकल लिया था और आप कई रोज तक मछली के पेट में रहे दोस्तों बनी इसराइल के आखिरी चंद पैगंबरों में हजरत ज़क़रिया जकरियालाम हैं, जो हजरत सुलेमान सलमान की नस्ल में बताए जाते हैं इनका शजर नसब जकरिया बिन बरख़िया बिन मुस्लिम बिन सदूक बिन हिशबान बिन दाऊद बिन सुलेमान बिन मुस्लिम बिन सदीक बिन बरख़िया बिन बल بن बिन याकूब बिन शलूम बिन بن बिन इनामिन बिन रही बिन सलेमानिन दाऊदा है ये रिश्ते में हजरत मरियम के खालू थे और उनके कफील भी थे आपने जब उनके पास बगैर किसी वास्ते के गैर मौसमी फल देखे तो आपने अल्लाह ताला से बुढ़ापे में औलाद की दुआ मांगी फिर अल्लाह ताला ने आपको हजरत यही से नवाजा जिन्हें बाद में नबूत भी अता फरमाई ये भी अल्लाह ताला के बरगजीदा पैगंबरों में से थे और हजरत ईसा आलाम से पहले मबूस फरमाए गए येसीम के ख़ालाजात थे और उमर में उनसे छः माह बड़े थे दोस्तों ईसा आलाम की वालदा हजरत मरियम भी सलाम की नस्ल से थी इनके वालिद का नाम इमरान था और इनका नसब मरीम बिन इमरान बिन बाशिम बिन अमून बिन मीशा बिन हजकिया बिन अहरीक बिन मोसम बिन एजाजिया बिन अम्सिया बिन याविश बिन अहिहू बिन याज़िम बिन बहफाशात बिन ईशा बिन ईयान बिन रहबाम बिन सुलेमान बिन दाऊदाम हैं हज़रत ईसा आलम बनी इसराइल में अल्लाह ताला के आखिरी पैगंबर थे और इनका शुमार भी उज़म रसूलों में होता है इन पर अल्लाह ताला ने अपनी किताब इंजील नाजिल फ़रमाई एक मुद्दत तक आप ज़मीन पर रहे और फिर यहूदियों ने आपको सूली पर चढ़ाना चाहा तो अल्लाह तंदा आसमानों पर उठा लिया खुरब क़्यामत में आप फिर नजूल फ़रमाएंगे और शरीय महम्मदिया पर अमल पैरा होंगे दोस्तों दोस्तोंजरत ईसा के तकरीबन छः सौ साल बादल ने अपने आखिरी और महबूब तरीन पैगम्बर हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल् वसम को मबूस फरमाया जो हजरत इस्माईलम की नस्ल से हैं आप सल्हुह वसम का शजर नसब इनशा मैं अलग वीडियो में बयान करूँगा दोस्तों जैसा कि आप इस शजर में देख सकते हैं कि हजरत इब्राहीम के बाद अक्सर अम्बिया इन्हें की औलाद में मबूस फरमाए गए इसी वजह से इन्हें अबुल अम्बिया कहा जाता है दोस्तों इसके साथ ही मैं आज की इस वीडियो का अख्ताम करता हूँ इससे अगली वीडियो में इनशा हम अरब कबाइल का सिलसिला जारी रखते हुए कबाइल मुजर की शाखों की तफसील देखेंगे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको इसमें किसी किस्म की कोई कमी महसूस हुई या आप इस बारे में कोई बेहतरी की राय देना चाहते हो तो कमेंट में ज़रूर इससे आगाह कीजिएगा मैं आपका मशकूर रहूँगा दोस्तों इस वीडियो को दूसरों तक पहुँचाने के लिए शेयर ज़रूर कीजिएगा और जिन लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो मजीद वीडियो से बाखबर रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें इसके साथ ही मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ असलम वरहि वबरकू